दोस्तों यहाँ पर जो भी इस गेम को खेल कर जीतेगा उसको यहाँ पर करोड़ों रुपए मिल सकते हैं। गेम ये है कि यहाँ पर जो कोई भी साइकिल को यहाँ पर पार कर देगा उसको यहाँ पर लाखों रुपए मिलेंगे। दोस्तों यहाँ पर ये सुनकर यहाँ पर आसपास के लोग भी आ जाते हैं यहाँ पर करोड़ों रुपए जीतने के लिए। और यहाँ पर ये भैया इस गेम को खेलने के लिए यहाँ पर तैयार हो जाते हैं। लेकिन ये क्या, यहाँ तो यहाँ पर शुरू में ही गिर जाते हैं और ये गेम को हार जाते हैं। लेकिन यहाँ पर ये दूसरे भैया आ जाते हैं, लेकिन ये भी गेम को हार जाते हैं। तभी दोस्तों यहाँ पर ये तीसरे भैया आ जाते हैं। लेकिन ये क्या, ये तो बीच में चलते अपनी साइकिल को यहाँ पर लुढ़क जाते हैं और ये गेम को हार जाते हैं। दोस्तों यहाँ पर इस गेम को कोई भी जीत नहीं पाता। लेकिन लास्ट में यहाँ पर ये लड़का आ जाता है और बोलता है कि मैं इस गेम को कंप्लीट कर दूंगा। तभी ये लड़का यहाँ पर साइकिल चलाने लगता है और यहाँ पर इस रोड को पार कर देता है और यहाँ पर